छोटे बच्चों को खांसी सर्दी बहुत ज़्यादा ही परेशान करती है और कफ सिरप हमें बिना डॉक्टर के एडवाइस के नहीं लेना चाहिए। तो चलिए मैं आज एक होम रेमेडी बताती हूँ जो तुलसी, शहद और अदरक से बना है। अदरक और तुलसी को अच्छे से बारीक कूट कर उसका रस निकाल कर शहद में मिक्स कर देंगे और वो दिन में 2 से 3 बार बच्चों को देंगे। तो इससे बच्चे के खांसी में काफ़ी रिलीफ मिलेगा और घरेलू होने की वजह से ये सारे इंग्रेडिएंट इसका कोई दुष्प्रभाव भी नहीं पड़ेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।